Hello dear learners, this is Vinita Pant from Department of Psychology, Uttarakhand Open University. And in today's lecture, the topic we are going to study is Biological Basis of Human Behavior, yani Manav Vyavhar ki Jaivik Aadhar, jo ki BA First Year ki Unit 3rd ka part hai, par ye psychology ke har student ke liye utna hi important topic hai. So, the objectives of today's lecture are to understand the biological perspective of human behavior, importance of nervous system, neurons ke function and the parts and function of brain and spinal cord. तो जैसा कि हम लोग सब जानते हैं कि important factor of human behavior is biological structures that we have inherited from our ancestor. And the branch of psychology that deal with the nervous system and its relation to the behavior and experience is called biopsychology. And human behavior is actually the result of interaction of receptor, यानी जिन्हें ग्राहक कहते हैं, उसके अलावा effectors, जिन्हें प्रभावक कहते हैं, तथा connectors, जिन्हें समायोजक कहते हैं. Through this, psychologists are better able to understand how the brain and psychological processes coordinate and the way people think, act and feel. So, the stimuli that we get from the environment are in the form of sensory experience and that are received to the sensory system with receptors. So what are receptors? Receptor jinhe hum grahak kehte hain, these are the sense organs that help in assimilating the knowledge around us. Yani ki environment ki jitne bhi information hoti hai, wo uddipak ke roop mein hume receptors ke through milti hai. Then effectors ya prabhavak hote hain muscles and glands jo हमें रिस्पॉन्स करने में हेल्प करते हैं. जो उद्दीपक हमें मिलते हैं उनके प्रति जो हम रिस्पॉन्स करते हैं वो इफेक्टर्स के थ्रू करते हैं. देन आते हैं कनेक्टर्स या समायोजक, जो कि नर्वस सिस्टम को माना जाता है बिकॉज इट हेल्प्स इन रेगुलेटिंग, कोऑर्डिनेटिंग एंड मेकिंग कोऑर्डिनेशन बिटवीन द रिसेप्टर एंड इफेक्टर. अब हम बात करते हैं न्यूरॉन की. न्यूरॉन इज एक्चुअली द बेसिक यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम, specialized in reception, conduction and transmission of information in the form of electrochemical messages. जो भी messages हमें receptors के through मिलते हैं वो effectors से जब motor neurons के through हम तक response के form में पहुँचते हैं, उसके बीच में जो process होती है वो neurons के through होती है. Neurons को जैसे आप structure में यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें three parts होते हैं, dendrites, cell body and axon. डेंड्राइट्स जो होती हैं वो आगे से जो इसके ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं उनको बोला जाता है, इसको हिंदी में हम शाखाएं भी बोलते हैं. इसके अलावा सेल बॉडी या सोमा जो होता है वो इसके बीच वाला पार्ट है, जिसको आप गोल आकार में बीच में देख सकते हैं, जिसमें न्यूक्लियस भी होता है. उसके अलावा जो इसमें स्टेम लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है लंबा सा, उसको हम एक्सॉन बोलते हैं. ये एक्सॉन जो होता है वो माइलिन शीथ से कवर्ड होता है. और जैसे आप आगे को देख सकते हैं, एंड साइड में छोटी छोटी शाखाएं और निकली हुई है, जिनके अंत में गोल गोल बटन्स बने हुए हैं. इसको हम एक्सॉन टर्मिनल्स बोलते हैं. यहाँ पे गोल गोल बटन्स होते हैं और उन बटन्स के अंदर वेसिकल्स होते हैं, जिसमें कि न्यूरोट्रांसमीटर्स स्टोर्ड होते हैं. अप्रॉक्सीमेटली 150 बिलियन नर्व सेल्स और न्यूरोन्स आर प्रेजेंट इन ह्यूमन ब्रेन एंड दे एक्चुअली डिफर इन शेप, साइज एंड कंपोजिशन, बट कॉमनली कंटेन्स सेल बॉडी दैट इज नोन एज सोमा, dendrites and axon. The functioning of neuron in our body is as follows. You can see the schematic diagram. We get the stimulus from the receptors or from adjacent neuron, then they are converted into signals and they send them to central nervous system, that is brain or spinal cord. And brain or spinal cord usko motor information ke through मोटर ऑर्गन्स को भेज देते हैं, जिससे कि हम इफेक्टर्स के थ्रू रिस्पॉन्स कर पाते हैं. तो मोटर ऑर्गन्स में मसल्स और ग्लैंड्स आते हैं. यू कैन सी इन डायग्राम दैट द न्यूरॉन्स कैन बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स. दे कैन बी यूनिपोलर, बाइपोलर, स्यूडो यूनिपोलर और मल्टीपोलर. सो दे कैन बी ऑफ डिफरेंट शेप एंड साइज एज पर द बॉडी स्ट्रक्चर, बट दे हैव सेल बॉडी, डेंड्राइट्स एंड एक्सॉन इन कॉमन. Now come to the nerve impulse or action potential. इसको हिंदी में तंत्रिका आवेग भी बोला जाता है. What is actually nerve impulse? It is an electrical event of short duration that move along the axon. When neuron is in resting stage,
it has negative charge inside the cell. After reaching a threshold, the channels of the axon open and allow sodium ion floating outside the cell to enter the cell membrane and make it positively charged for a short period of time. That is known as a spike. The spike used up after the fire has traveled along the axon and it again becomes ready to receive signals. And the buttons at the end of axon have vesicles that contain neurotransmitter that are shifted to the next neuron, and in this way the fuse transfer to next neuron. Neuron works on all or none principle. It means या तो ये फायर होगी या नहीं होगी. ऐसा नहीं है कि अगर आपका स्टिमुलस की इंटेंसिटी कम है तो न्यूरॉन की जो फायर इंटेंसिटी होगी वो कम होगी, या न्यूरॉन का जो उद्दीपक जो है वो तेज इंटेंसिटी का है तो वो ज़्यादा होगी. बल्कि न्यूरॉन या तो पूरी तरह से फायर होगी या पूरी तरह से नहीं होगी. सो इट वर्क्स ऑन ऑल और नन प्रिंसिपल. एज यू कैन सी इन डायग्राम, वी कैन सी द सेल मेम्ब्रेन. सेल मेम्ब्रेन के अंदर नेगेटिव चार्ज होता है जब न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेट में होती है, जो कि पोटेशियम आयन्स वहाँ पे जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें पोटेशियम आयन एंड सोडियम आयन तथा कैल्शियम आयन जो होते हैं वो वहाँ पे प्रचुर मात्रा में होते हैं. और रेस्टिंग स्टेट में न्यूरॉन के अंदर पोटेशियम आयन ज़्यादा होते हैं और न्यूरॉन की जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके बाहर सोडियम आयन ज़्यादा होते हैं. एट रेस्टिंग स्टेज द पोटेंशियल ऑफ न्यूरॉन इज़ अबाउट -70 mV. इट मीन्स कि -70 mV जो है वो माइनस चार्ज अंदर ज़्यादा है. जैसे ही न्यूरॉन में स्पाइक जनरेट होता है तो आयन चैनल सेल मेम्ब्रेन में ओपन होते हैं और उनसे सोडियम के आयन्स अंदर को आ जाते हैं तथा पोटेशियम के आयन बाहर फ्लो करते हैं. और इस दौरान ये प्रोसेस तब तक होती रहती है जब तक इनके बीच में एक बैलेंस नहीं बन जाता, यानी कि चार्ज का बैलेंस नहीं हो जाता. और थोड़ी देर के लिए सेल का मेम्ब्रेन अंदर से पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है फॉर अबाउट 1 ms. ड्यूरिंग एक्शन पोटेंशियल द सोडियम आयन फ्लोटिंग आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन कम इनसाइड एंड पोटेशियम आयन मूव आउटसाइड द सेल. सो in this way the neuron fire and generate action potential. Now comes to neurotransmitters. What are neurotransmitter? Neurotransmitter are actually the chemical released from axon terminus that cross the synaptic gap and bind to the receptor site of membrane of another neuron. When enough receptor bound, the electrical charges initiate action potential, and excitatory neurotransmitter make the target cell more likely to fire action potential, and inhibitory neurotransmitter make neuron less likely to fire. So there can be excitatory neurotransmitter or there can be inhibitory neurotransmitter. Some of the excitatory neurotransmitter are acetylcholine or norepinephrine, and inhibitory neurotransmitter can be endomorphin that inhibit the pain signals. And anything that causes neurotransmitter to release or block or affect the process, it affect our mood and perception and behavior of human being. Like psychoactive drugs, they can affect neurotransmitters, and as a result they can affect our human behavior or mood. You can see the schematic diagram of nervous system. इसको हिंदी में हम तंत्रिका तंत्र भी कहते हैं. जो नर्वस सिस्टम होता है बॉडी का वो हमारे ह्यूमन बिहेवियर को बहुत इफेक्ट करता है. तो नर्वस सिस्टम को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम एंड पेरिफेरल नर्वस सिस्टम. सेंट्रल नर्वस सिस्टम को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र बोलते हैं और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को परिधि तंत्रिका तंत्र बोलते हैं. सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आते हैं, जबकि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में सोमैटिक नर्वस सिस्टम तथा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम आते हैं. सोमैटिक यानी कायिक तंत्रिका तंत्र तथा ऑटोनॉमिक यानी स्वायत्त तंत्रिका तंत्र. ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को फर्दर हम डिवाइड करते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम तथा पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में, जिसको अनुकंपी तंत्रिका तंत्र तथा उप अनुकंपी तंत्रिका तंत्र बोला जाता है. देन पैरासिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एंड ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड इन कोऑर्डिनेशन डील विथ एंडोक्राइन ग्लैंड्स, या जिन्हें हम अंतःस्रावी ग्रंथियां भी कहते हैं. इस प्रकार से हमारा नर्वस सिस्टम काम करता है. अब हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे. सबसे पहले हम बात करेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की. केंद्रीय तंत्रिका तंत्र बहुत इम्पॉर्टेंट भाग माना जाता है हमारे शरीर का, क्योंकि ये सारी कॉग्निटिव एक्टिविटीज़ और कमांड को रेगुलेट करने में हेल्प करता है. इसके अंदर हम ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड यानी मस्तिष्क एवं सुषुम्ना को पढ़ते हैं.
द ब्रेन इज ऑर्गेनाइज इन टू स्ट्रक्चर्स एंड रीजन दैट परफॉर्म स्पेसिफिक फंक्शंस एंड इट कैन बी स्टडीड इन थ्री पार्ट्स दैट आर फोर ब्रेन, मिड ब्रेन एंड हिंड ब्रेन, जिसे अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क तथा पश्चिम मस्तिष्क भी बोला जाता है, तथा स्पाइनल कॉर्ड या सुषुम्ना जो होती है कनेक्ट्स द ब्रेन एंड टू द आउटसाइड वर्ल्ड एंड ऑल्सो परफॉर्म रिफ्लेक्स एक्शन, जैसे कि पलकों का झपकना या गर्म बर्तन में हाथ रखते ही उसका पीछे हटना, ये भी स्पाइनल कॉर्ड परफॉर्म करती है. इट हैज़ अराउंड 31 डिवीजन्स एंड ईच डिवीजन हैज़ पेयर ऑफ स्पाइनल नर्व्स. सबसे पहले हम मस्तिष्क के तीन भागों को पढ़ते हैं. पहला है फोर ब्रेन यानी अग्र मस्तिष्क. ये ब्रेन का एक इम्पॉर्टेंट भाग माना जाता है. इसके अंदर थैलेमस, हाइपोथैलेमस तथा सेरेब्रम तीन पार्ट आते हैं एंड इट परफॉर्म द कॉग्निटिव, इमोशनल एंड मोटर एक्टिविटीज. देन मिड ब्रेन या मध्य मस्तिष्क, इट कनेक्ट्स द हिंड ब्रेन विद द फोर ब्रेन एंड इट हैज़ रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम नोन एज RAS दैट मेक्स अस अलर्ट एंड एक्टिव. देन हिंड ब्रेन या पश्चिम मस्तिष्क, इट कंसिस्ट ऑफ पॉन्स, सेरेबेलम एंड मेडुला ऑब्लोंगेटा एंड लोकेटेड एट द लोअर बैक ऑफ द ब्रेन. एज यू कैन सी इन द डायग्राम, फोर ब्रेन जो ऊपर की तरफ है, मध्य मस्तिष्क जो बीच में आता है और पश्चिम मस्तिष्क जो होता है हिंड ब्रेन वो पीछे की तरफ आता है. मिड ब्रेन तथा हिंड ब्रेन को मिलाकर ब्रेन स्टेम भी बोला जाता है. अब हम इनके पार्ट्स को थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं. हाइपोथैलेमस इज वन ऑफ द स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर इन द ब्रेन. इट रेगुलेट फिजियोलॉजिकल प्रोसेस इन्वॉल्व इन इमोशनल एंड मोटिवेशनल बिहेवियर सच एज ईटिंग, ड्रिंकिंग और स्लीपिंग एंड इट ऑल्सो रेगुलेट द इंटरनल इन्वायरमेंट ऑफ द बॉडी, जैसे कि हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर, टेम्परेचर एंड सिक्रीशन ऑफ वेरियस हॉर्मोन. देन आता है थैलेमस. थैलेमस इज सिचुएटेड एट वेंट्रल और अपर साइड ऑफ हाइपोथैलेमस. इट रिसीव्स ऑल द इनकमिंग सेंसरी सिग्नल्स फ्रॉम सेंस ऑर्गन एंड सेंड देम टू अप्रोप्रिएट पार्ट ऑफ कॉर्टेक्स और मोटर ऑर्गन्स दैट रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलस. देन सेरेब्रम. सेरेब्रम रेगुलेट ऑल हायर लेवल ऑफ कॉग्निटिव फंक्शन, सो इट इज़ कंसिडर्ड एज इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ ब्रेन सच एज अटेंशन, परसेप्शन, लर्निंग, मेमोरी, लैंग्वेज, बिहेवियर, रीजनिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग. इट इज़ डिवाइडेड इंटू टू सिमेट्रिकल हेमिस्फेयर, दैट इज लेफ्ट हेमिस्फेयर एंड राइट हेमिस्फेयर. लेफ्ट हेमिस्फेयर डील्स विद द लैंग्वेज कंट्रोल एंड बिहेवियर एंड राइट हेमिस्फेयर इज स्पेशलाइज टू डील विद द इमेजेस और स्पेटियल रिलेशनशिप्स एंड पैटर्न रिकॉग्निशन. दीज टू हेमिस्फेयर आर कनेक्टेड विद अ वाइड बंडल ऑफ माइलिनेटेड फाइबर्स विच आर कॉल्ड कॉर्पस कोलॉसम. नाउ हिंड ब्रेन. हिंड ब्रेन इज कंसिस्ट ऑफ सेरेबेलम, पॉन्स एंड मेडुला ऑब्लोंगेटा. सेरेबेलम इज हाईली डेवलप्ड पार्ट ऑफ हिंड ब्रेन एंड इट मेंटेन पॉस्चर एंड इक्विलिब्रियम ऑफ द बॉडी. अगर किसी तरह से अगर आपके सेरेबेलम में चोट पहुंच जाती है तो आपकी बॉडी पॉस्चर को मेंटेन करने में आपको दिक्कत हो सकती है. इट ऑल्सो स्टोर द मेमोरी ऑफ मूवमेंट पैटर्न, सो वी डू नॉट हैव टू कंसनट्रेट ऑन हाउ टू वॉक एंड डांस. तो जो भी डांस से रिलेटेड या वॉक से रिलेटेड जितनी भी मेमोरी होती है वो आपकी सेरेबेलम से ही चलती है. पॉन्स. इट इज़ कनेक्टेड विथ मेडुला ऑन वन साइड एंड विथ मिड ब्रेन ऑन अदर साइड. इट एक्चुअली इन्वॉल्व इन स्लीप मैकेनिज्म और द ड्रीम फॉर्मेशन. मेडुला ऑब्लोंगेटा इज द लोवेस्ट पार्ट ऑफ द ब्रेन एंड इट इज़ नोन एज द वाइटल सेंटर ऑफ द ब्रेन एट इज रेगुलेट बेसिक लाइफ सपोर्टिंग एक्टिविटीज लाइक ब्रीथिंग एंड हार्ट रेट. Now, the each hemisphere of brain is divided into four lobes, frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe and occipital lobe, which are specialized in performing specific functions. Now, come to the spinal cord, जिसको हिंदी में सुषुम्ना कहा जाता है. सुषुम्ना जो होती है यानी स्पाइनल कॉर्ड, वो ब्रेन स्टेम से स्टार्ट होते हुए कमर तक फैली होती है और इसके 31 सेगमेंट्स होते हैं. इट कनेक्ट द ब्रेन टू द आउटसाइड वर्ल्ड एंड ऑल्सो परफॉर्म रिफ्लेक्स एक्शंस लाइक ब्लिंकिंग ऑफ आइज. स्पाइनल कॉर्ड रन इनसाइड अ वर्टिबल कॉलम एंड प्रोटेक्टेड बाय द मेनिंजेस. इट इज मेड अप ऑफ 31 सेगमेंट्स एंड हैज ग्रे एंड वाइट मेटल इनसाइड इट. ईच सेगमेंट इज कनेक्टेड टू स्पेसिफिक पार्ट ऑफ द बॉडी थ्रू द पेरिफेरल नर्वस सिस्टम. ईच सेगमेंट हैज अ पेयर ऑफ स्पाइनल नर्व्स. तो हर सेगमेंट में एक पेयर ऑफ स्पाइनल नर्व्स होता है जो कि एक आगे की तरफ से और एक दूसरी तरफ से, मतलब शरीर की दाईं तरफ से सिग्नल लेके आता है और दूसरा जो पेयर होता है वो शरीर के बाईं तरफ से सिग्नल लेके आता है.
इसमें भी जैसे ही ये वर्टिब्रा से टच होती है यानी स्पाइनल कॉर्ड में जो स्पाइनल नर्व पहुंचती है, तो उससे पहले वो दो पार्ट में ब्रेक हो जाती है, वन इज डॉर्सल रूट एंड वन अदर इज वेंट्रल रूट। डॉर्सल रूट जो होती है वो सेंस ऑर्गन से इंफॉर्मेशन लेकर स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचाती है, एंड वेंट्रल रूट जो होती है वो मोटर इन्फॉर्मेशन को स्पाइनल कॉर्ड से मोटर ऑर्गन्स तक पहुंचाती है। नाउ कम टू द पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ये मूव क्यों नहीं हो रहा है? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को हम परिधि तंत्रिका तंत्र बोलते हैं। इट इज द डिवीजन ऑफ नर्वस सिस्टम दैट कंटेन ऑल द नर्व्स दैट लाई आउटसाइड द सेंट्रल नर्वस सिस्टम। सेंट्रल नर्वस सिस्टम को छोड़कर जितनी भी नर्वस सिस्टम में नर्व्स होती हैं वो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंदर आती हैं, एंड जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है वो रिसेप्टर और इफेक्टर के बीच में रिलेशनशिप डेवलप करने में या उनको कोऑर्डिनेट करने में हेल्प करता है। इट इज़ फर्दर डिवाइडेड इंटू सोमैटिक नर्वस सिस्टम एंड ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम that you can see in the schematic diagram. Somatic nervous system and autonomic nervous system. Somatic nervous system is related to involuntary muscles and autonomic nervous system is related to voluntary muscles which has cranial and spinal nerves. Somatic nervous system या कायिक तंत्रिका तंत्र को दो भागों में डिवाइड किया जाता है, sympathetic nervous system अनुकंपी तंत्रिका तंत्र तथा parasympathetic nervous system यानी उप अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। sympathetic nervous system जो होता है वो बॉडी को इमरजेंसी सिचुएशन के लिए प्रिपेयर करता है यानी फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स के लिए। जैसे ही sympathetic nervous system बॉडी में एक्टिवेट होता है तो आपकी बॉडी में ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, आपकी डाइजेशन सिस्टम स्लो हो जाता है, आपका हार्ट रेट, बीपी, स्वेटिंग आदि जो सिचुएशंस है, जो भी बॉडी के रिएक्शंस होते हैं वो बढ़ जाते हैं। लेकिन जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है वो बॉडी को रेस्टिंग फेज में लाने में हेल्प करता है, इसलिए उसको बॉडी का हाउस कीपर भी बोला जाता है। जब भी आप किसी इमरजेंसी सिचुएशन में होते हैं तो सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है और तुरंत आपका जैसे ही इमरजेंसी सिचुएशन ओवर होती है तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम ऑपरेट होके आपकी बॉडी को नॉर्मल स्टेट में ले आता है, और इन दोनों के कोऑर्डिनेशन से हमारा नर्वस सिस्टम काम करता है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।